लेज़र कोटिंग में हमारे पास मुख्तलिफ साइज़ की फ्राई पैन और तवियाएँ हैं। क्वालिटीज़ की बहुत बेहतरीन है। लेज़र कोटिंग इस पर हुई है, हनीकॉम इस पर पैटर्न बने हैं, बिल्कुल प्योर नॉन स्टिक है। ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। हर तरह की स्पून आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप चेक कर लें, इसकी बैक साइड आप चेक कर लें। हर तरह की चूल्हे पर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे सादा चूल्हा हो, इंडक्शन चूल्हा हो या इनफ्रारेड चूल्हा हो। इसके अलावा ये CS 316 हाईएस्ट स्टील ग्रेडेड है और जर्मन हैंडीक्राफ्ट है। ठीक है। दूसरे इसमें ये शेलो टैप आपको मिलेगा, 28 cm इसकी साइज़ है। और इसी तरह ये उससे डीप है, ये 30 cm इसकी साइज़ है, ये आप चेक कर सकते हैं। और ये सबसे छोटा 28 सेंटीमीटर का है। ठीक है। और लेज़र कोटिंग इस पर भी हुई है। क्वालिटी इसकी बहुत बेहतरीन है। इसी तरह हमारे पास 3 साइज़ में तवी भी अवेलेबल है। हनीकॉम इस पर पैटर्न बना है, लेज़र कोटिंग इस पर हुई है और ये भी SUS 316 हाईएस्ट स्टील ग्रेडेड है। हर तरह की चूल्हे पर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 34 सेंटीमीटर का है, ये 38 सेंटीमीटर का है, ये 42 सेंटीमीटर का है। पूरी पाकिस्तान में फ्री डिलीवरी के साथ अवेलेबल है, कैश ऑन डिलीवरी है। जब पार्सल आपके पास पहुंच जाए, आप पहले उसे खोलकर तसल्ली के साथ चेक करें, उसके बाद राइडर को पेमेंट करें। अपना ऑर्डर देने के लिए नीचे शॉप नाउ पर क्लिक करें या हमारे साथ आप व्हाट्सएप पर रब्ता करें।